ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਉਹਦਾ ਸਬੂਤ ਵੀ ਤਾਂ ਦਿਓ। ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਜ਼ਲੀਲ ਔਰ ਸਿਰਫ ਗੰਦੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾਲ ਦੇਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਲੋਕ ਸਿਰਫ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੋ, ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਬਿਆਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਕਿ ਲੋਕੀ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਕਿਉਂ ਲੋਕ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਕਰਤਾ ਮੈਂ ਉਹ ਕਰਤਾ। ਦੇਖੋ ਜੇ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਤਾਂ ਦੇਣ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਕੁ ਮੁਨਾਫਕਤ ਪੜ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਕੁ ਮੁਨਾਫਕਤ ਪੜ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਨਾਫਕਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ, ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਬਾਬਰ ਬੇਗ ABHD TV ਦੀ ਤਰਫੋਂ। ਅਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਪਿਛਲੇ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਮੈਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਲੀਆ ਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂਗੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਅਸੀਂ ਆਲੀਆ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸੀਂ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਆਲੀਆ ਨਾਲ ਅੱਜ ਇਹ ਵੀ ਤਬਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹਵਾਂਗਾ ਉਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਵਾਂਗਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਪਿਛਲੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਆਲੀਆ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ। ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਠੀਕ ਠਾਕ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪਿਛਲੀ ਵੀਡੀਓ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਹਾਲਾਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉਹ ਸਟਿਲ ਮਤਲਬ ਅੱਲਾ ਦੀ ਆਸ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਣਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦਾ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਨਿਜ਼ਾਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਜਾਂ ਤਾਂ ਨੰਬਰ ਦੇ ਦਿਓ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਹੈਲਪ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਜਿੰਨਾ ਕੋਲ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਬਾਬਰ ਭਾਈ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੋਕ ਕੌਣ ਨੇ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੀ। ਕੁਛ ਲੋਕ ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਹੋਣਗੇ, ਕੁਛ ਆਊਟ ਆਫ ਕੰਟਰੀ ਤੋਂ ਵੀ ਹੋਣਗੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ। ਦੇਖੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕਰਕੇ, ਆਪਣੇ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਮੁਕਰਾਂਗੇ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਲੱਖ 2 ਲੱਖ 50 ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਬਾਬਰ ਭਾਈ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਹੈ 5 ਹਜ਼ਾਰ 10 ਹਜ਼ਾਰ 15 ਹਜ਼ਾਰ, ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਪੈਸੇ ਇਕੱਲੇ ਨੇ ਜਾਂ ਡੇਲੀ ਜਾਂ ਹਫ਼ਤੇ ਬਾਅਦ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਪੈਸੇ ਉਦੋਂ ਆਏ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ, ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ। ਇਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਸਿਰਫ 2 ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮਦਦ ਕੀਤੀ। ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਭੇਜਿਆ 17,300 ਕੁਛ ਰੁਪਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਭੇਜੇ ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ 13,000-14,000 ਰੁਪਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਪੈਸੇ ਮੇਰੇ ਇੱਥੇ ਕਿਰਾਇਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਬਿੱਲ 'ਚ ਹੀ ਇਨਵੈਸਟ ਹੋ ਗਏ। 4 ਮਹੀਨੇ ਤਾਂ ਹੋ ਹੀ ਚੱਲੇ ਨੇ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਘਰ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਬਿੱਲ ਅਤੇ ਕਿਰਾਏ ਉਹਨਾਂ ਪੈਸਿਆਂ 'ਚੋਂ ਹੀ ਦਿੱਤੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਉਹਦਾ ਸਬੂਤ ਵੀ ਤਾਂ ਦਿਓ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਵੀ ਕਿਹਾ, ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਵੋ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਜੋ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਸੀ ਤਾਂ ਕਿੱਥੇ ਗਏ? ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ? ਇਸੇ ਘਰ 'ਚ ਹੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਪੈਸੇ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਲੁਕਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਸ਼ਾਇਦ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਬਦੋਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਕਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਨੰਬਰ ਦੇ ਦਿਓ ਅਸੀਂ ਹੈਲਪ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਹੈਲਪ ਕਰਦੇ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਨੇ, ਔਰ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਔਰ ਫਹਾਸ਼ੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਹੁਤੀਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮਦਦ ਤਾਂ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਹੀ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਕਰਤਾ। ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਦਾ ਨਾ, ਕਦੇ ਗੰਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ। ਉਹ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਕਵੇਗਾ ਕਿ ਬੀਬੀ ਭੈਣ ਕੁਛ ਵੀ ਕਹਿ ਲਓ, ਕਿੱਥੇ ਸੈਂਡ ਕਰਨੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਜ਼ਲੀਲ ਔਰ ਸਿਰਫ ਗੰਦੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾਲ ਦੇਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਲੋਕ ਸਿਰਫ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੋ, ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਬਿਆਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਕਿ ਲੋਕ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇੰਨੀ ਇੰਨੀ ਗੰਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਜਬੂਰਨ ਮੈਨੂੰ ਵਟਸਐਪ ਤੋਂ ਮੋਬਾਈਲ ਤੋਂ ਬਲੌਕ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਵਿੱਚ ਪਠਾਨ ਵੀ ਨੇ, ਕੁਛ ਮੌਲਵੀ ਵੀ ਨੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੌਣ ਦੇ ਕੌਣ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਕਿਉਂ ਲੋਕ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਕਰਤਾ ਮੈਂ ਉਹ ਕਰਤਾ? ਦੇਖੋ ਜੇ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਤਾਂ ਦੇਣ। ਕਿਆ ਕੀਤਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਆਲੀਆ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਪੈਸੇ ਕਿੱਥੇ ਗਏ? ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ 2 ਲੱਖ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ 4 ਲੱਖ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ 1 ਲੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਤਾਂ ਦਿਓ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਹਾਂ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣ, ਵਾਸਤੇ ਰਹਿਣ।
नहीं मेरे को बहुत सारे लोगों ने नंबर मंगया लेकिन मैं तो नंबर नहीं दिता। मैं जी अगर तुम हेल्प करनी है तो तुम मैं दो मैं थोड़ी तो वीडियो दे देंगा। हाँ बिल्कुल तुसी जो हेल्प करनी जिस तरह पहल जी बिल्कुल सही। और मैं समझना अगर इन्हें लोगों को डायरेक्ट नंबर सी तो वह फिर असी मतलब ठीक हाँ कि असी लखा च पहुँच गए हाँ तो वैसे किसी ने लख नहीं भेजे मतलब वैसे किसी ने जी तफीक है वह लख की नहीं हुई ठीक है लेकिन असी तो फिर वो अलहमदुल्ला थोड़ा थोड़ा करके भी मतलब हाँ जी बिल्कुल ते वो जिन्नी हिम्मत है सी मतलब असी अल्लाह ने चाहे ते फिर असी लखा च पहुंच गए ते उन्होंने नहीं कीता ना सिर्फ गल्लां करन ले सारे दिन जिस तरह मैं तुहानू पहले कहा कि लोकां नूं इलम ही नहीं कि की कर रहे ने कि इंसान नूं अपने अंदर दे इंसान नूं मारना पै रहा है शैतान नूं अगे कर रहे ने और अपने आप नूं पिछे करी जांदे ने कि सोचदे ने कि मैं की कर रहा मेरे कोलों की गलती हो रही और झूठ तो झूठ बोली जाते हैं झूठ तो झूठ बोली जाते हैं। कम से कम जो तुम भेजे वो दसो 10,000, 15,000, 12,000, 5,000 बाबर भाई ये मैनू आए ने मैं एवें तुम कह दिया किसी ने मैनू लख कल दिता है मैनु एक बंद ने 50,000 रुपया कलिया जो मैं उत्थे सी यूके च ने उन्होंने मेरी मदद की बाद चो भी उन्होंने मैंने फोन किया कुछ चाहिए मैं क्या फिलहाल तो मैं कुछ नहीं चाहिए जो मैं चाहिए होएगा तो मैं तुम्हें जरूर दसागी ठीक है। यानी कि देखो जिधरों मैं कुछ आया है, मैं तुम्हें दस रही हूँ एक इंसान से पता नहीं मैं उन्होंने नाम भुल गई हाँ मतलब मैं किसी जानती तो है कोई नहीं पता नहीं सऊदीया से कि कितों की सी उन्होंने भी मैं 50,000 रुपया भेजा वो भी जो उ उन्होंने मैं 50,000 रुपया भेजा यानी कि जिन्हें जिन्हें लोगों ने मैं भेजे जो मैं इतने आई हाँ ना तुहानू पता नहीं किन्ने लोगों ने क्या होगा कि असी ये करता असी वो करता किसी ने कुछ नहीं किया बाबर भाई। मैं तुहानू दो तीन बंदे दसे ने बस जिन्हां ने मेरी 15,000, 12,000 हेल्प की बस जो दे मैं इस घर च आई हूँ बाकी जिहड़े इन्ने गल्लां करदे ने ओह की करदे ने गंदियां गल्लां करदे ने बाबर भाई कि इंसान सोचे भी की करे मैं तो नंबर ही ब्लॉक कर देनी हाँ यानी कि इन्नी मजबूरी दी हालत च भी बंदे नाल ओह गल्लां ओह ऐसी गल कर देंदे ने कि मैनू इन्नी कोई शर्मिंदगी महसूस हुंदी कि मैं इन्हां नूं की कहां मैं बगैरत कह के फोन बंद कर देनी और वो नंबर ब्लॉक ला देनी कोई एक नहीं जिन्हां भी मैनू कॉलां आईयां ने ना शुरू तो लैके उन्हां विचों 10% लोग सही सी ते 90% लोग गंदियां गल्लां वाले सी और इन्नी इन्नी गलीज गल सोच भी नहीं सकता इंसान है कि यार की गल है पर मैं कभी नहीं मैं क्या चलो ठीक है जो अगर गलत कर रहे तो अपने वास्ते कर रहे इंसान अपनी कब्रपारी कर रहा है किसी का कुछ नहीं लेके जा रहा इंसान उन्होंने मरना भुल गया है बाबर भाई नहीं पता रह गया कि इन्हें मरना भी है इन्हें मरने तो बाद अल्लाह पाक दे अगे की मुंह दिखाना है कुछ नहीं रह गया खत्म हो गया लोग कुछ नहीं समझते है औरत तो कहते ने बस ठीक है इस्तेमाल किया ये किया वो किया इंसान औरत कोई अहमियत ही नहीं रहेगी इन वास्ते औरत सिर्फ गंदिया ही ने जिड़ी स्टेज करती सिर्फ गंदी होंगी कि उन्हें हमेशा गंद ही किया होंगे कि अच्छाई करके अगे नहीं आई इन्हां लोगों नूं लगता कि जिहड़ी कुड़ी नचदी है जिहड़ी स्टेज ते परफॉर्म करदी है या फंक्शन करदी है या फिर वह मतलब कुछ भी करन दी सिर्फ गलत ही है हर 90% लड़कियां जिहड़ियां ने वह मजबूरी नाल नच रही हैं जी तो इन्हां नूं लगता कि वह गंदियां ने कि हर औरत नचण वाली गलत नहीं होंदी कुछ कुड़ियां शौक नाल कर रही हैं शायद उन्होंने वो चीज़ पसंद है और कुछ कुड़ियां सिर्फ मजबूरी दे नाल अपनी फैमिली नूं पालन दे विच अपनी शादी भी भुल जांदियां ने अपने आप नूं खत्म कर दिंदियां ने सिर्फ और सिर्फ अपनी फैमिली नूं पालन ले। अच्छा अलिए मैं सवाल करना चाहना रब्बी गल कर रहे हैं जिहड़ियां शोबिज़ दियां लड़कियां ने ये अपनी फैमिली नूं क्यों नहीं छड़दियां बाबर भाई देखो फैमिली एक ऐसी चीज़ है दुनिया ते तुहानूं हर इंसान मिलेगा बाहर दे बड़े रिश्ते मिलणगे भरा भी मिलेगा भैणा भी मिलणगियां प्यो भी मिलेगा यार भी मिलेगा बंदा भी मिलेगा पर मुखलस नहीं मिलणगे पर जो मुखलसपन अपने माँ प्यो भैणा भरावां कोलों लभदा ना वो कितों नहीं लभदा अज मैनूं
तकलीफ होएगी ना थोड़ी जी भी, बाहरों कोई नस के नहीं आएगा, इन्ना चो नस के मैनू कोई अस्पताल लैके जाएगा, बाहरों किसी नू पता भी लगेगा ना वो चलो चंगा होया है, एक तो मगरों लवेगी। लोग इस तरह दी गल्लां करते ने, और जिन्हों तुसी हद तो ज्यादा प्यार करते हो उही लोग कहंदे ने कि मगरों लथ जाए। और जिस तरह के शोबिस च बड़िया कुड़ियां ने शादी की थी, अपने माँ प्यो तो लैदा ही होके की ना, छड़ दी माँ प्यो करत, एंड की होया तलाक लैके घर बह गई। क्यों कि उन्होंने उतो प्यार ही नहीं लभा, वो इंसान ने उन्होंने कभी समझे ही नहीं, तो उ प्यार उन्होंने फैमिली चो लभ्या। ज़्यादातर ऐसे लिए कुड़ियाँ अपनी फैमिली के नाल रहिंदियां ने, क्योंकि अपनी फैमिली से सेव ने। मैं शॉबिस करती सा तो मेरे नाल मेरी फैमिली ज़्यादा सी, 24 घंटे मैंने लैके आना लैके जाना, मेरे भरावान ने यही भाई मेरा बीमार है जरा लैके आना लैके जाना, सिर्फ इन्हों प्रॉब्लम सी। मेरे एक दिन पैर से मौच आ गई बाबर भाई, मैं थिएटर दियाँ सीढ़िया चो डिग पई, मैं थिएटर दियाँ सीढ़िया चो डिग पई हाँ, तो मेरे गिट्टा निकल गया। वो मेरी मेरी भाभी ने शोर सुनिया, मेरी भाभी भजी भजी आ गई, वो आलिया का मेरे को सारे आर्टिस्ट खड़े ने, किसी ने मैनू हाथ नहीं लाया, किसी ने मैनू हाथ नहीं लाया। मेरी भाभी आई भजी भजी, मेरा भाई भजा भजाया, उन्हें मैंने देखा उन्होंने तकलीफ, मैंने चुकया मैंने हस्पताल लै गए जिना हॉस्पिटल, मेरे प्लस्तर होया पूरी लाते। तो तुम यकीन मानो मैंने फोन करके किसी ने यह नहीं पूछा कि आलिया तू ठीक भी है। उन्होंने चीज़ों तो बाबर भाई पता लगता है कि ताड़े नाल कौन है, ताड़े दुख दे विच तुहानू पता लगता ताड़ा अपना कौन है, अपने उही ने जिहड़े तुहाडे नाल खड़े ने। मैं भी मननी काफ़ी फैमलियां ऐसिया ने काफ़ी जड़िया यह चाहदियां ने कि सिर्फ असीं अपनी बच्ची की कमाई खाईए, बच्ची नाल कोई गर्ज नहीं हुंदा, बच्ची नूं तकलीफ भी हो जाए कोई गर्ज नहीं है। तो कुछ फैमलियां ऐसिया ने कि जिन्हां नूं सिर्फ अपने बच्चे ही प्यारे हुंदे, पैसे नहीं, उन्हां विच मेरी फैमिली भी है। मेरी फैमिली नूं ऐ वे कि साड़ी बच्ची सही सलामत रहे। मैं बड़ियां ऐसिया फैमिली कुड़ियां नूं पुछया, मेरिया थिएटर कौन नहीं जानता होएगा, उन्हां दी यही गल होएगी माँ प्यो लालची, भैन भरा लालची, उन्हां नूं बस यही असी कमाई जाइए तो खाई जाइए। भाई जे उन्हां दा यही अगर ज़ेहन है तो तुसीं छड्ड क्यों नहीं देंदियां, माँ प्यो छड्ड क्यों नहीं देंदियां, माँ प्यो भी नहीं छड्दियां फिर उन्हां दे खिलाफ गल्लां भी करदियां। जे जे माँ प्यो एडे ही बुरे ने, जे भैन भरा एडे ही बुरे ने तो अलहदा हो जाओ, यह भी कम नहीं हुंदा। पर भाई खास वजह लोगों की कुड़ियों की अपने माँ बाप के नाल भी गए कि सेफ रहिंदियां ने, कोई गंदी नज़र के नाल कोई प्रोड्यूसर कोई एक्टर कोई बाहर का बंदा गल भी नहीं कर सकता, नाल फैमिली जो नाल भरा है नाल भाभी है नाल अम्मी है, वो कहेंगे हम इन्हें किमें गल करेंगे। फिर जो कोई गल करता तो भरा नूं अगे कर देईदा है, माँ नूं अगे कर देईदा है, फिर अगों माँ प्यो या भैन भरा नहीं बढ़ते हैं। कुछ कुड़ियाँ इस करके भी फैमिली के नाल रहिंदियां ने, और मैं तो अपनी फैमिली नाल बाबर भाई बहुत सेफ सेफ हाँ और पूरी जिंदगी रही हूँ। मैनू कोई जो कोई मैनू कोई धमकी देता सी इनू अज थिएटर चो निकल दिया मार देना, तो उस वक्त दोवें भरा मेरे अगे पिछे होंगे सी, एक इधर हों एक इधर हों कि शायद कोई ऐसा हादसा हो जाता तो असं इन्हें नाल हाँ तो मेरे नाल होंगे सी। मेरी फैमिली मेरे वास्ते हमेशा दुख सुख दे विच नाल खड़ी रही है, मेरे वास्ते सारा कुछ है। आलिया हुण जिहड़ी है प्रॉब्लम चो जिंदगी दी चो गुजरी है, इहदे विच एक्टरां चो किन्ने किन्ने तावन कीता है जिन्हें बहुत ज़्यादा? बहुत ज़्यादा नहीं बाबर भाई, एवं तुम्हें कह दिया बहुत ज़्यादा। देखो ए मेरी मदद की निगार चौधरी ने, रायमा खान ने, लैला सदीकी ने, और एक माही लड़की है सेल के, और एक मेरी फ्रेंड सी मैं उनका नाम भुल गया, यानी कि थिएटर दियाँ वो लड़कियाँ ने जिन्होंने मेरी किसी ने 10,000 किसी ने 5,000 इस तरह मदद की। किसी सुपरस्टार ने किसी ने नहीं की, मेल फीमेल नहीं किसी ने भी नहीं, बिल्कुल नहीं। हालांकि सारे जानते हैं कि मेघा जी हर चीज़ दे विच जिहड़ा गरीब बंदा उनका साथ देंदी, जिहड़ा दुख दे विच उनका साथ देंदे ने, पर
ਇਹ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਮੈਗਾ ਜੀ ਤੱਕ ਵੀ ਗਈ ਸੀ, ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਤੱਕ ਗਈ। ਮੈਗਾ ਜੀ ਦੇ ਡਾਂਸ ਮਾਸਟਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਦਦ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਸੁਪਰ ਸਟਾਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਈਵਨ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੋ। ਹਾਂ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਮਹਾਨੂਰ ਦੀ ਅੰਮੀ ਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਪੁੱਛਿਆ। ਅਤੇ ਬਸ ਮੇਰੇ ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਅੱਛੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ, ਜਿਹੜੇ ਲੋ ਤਬਕੇ ਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਸਟਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਨਗਾਰ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ। ਲੇਕਿਨ ਕਿਉਂ ਬੇਹਿੱਸੀ ਕਿਉਂ ਹੈ ਕਿ ਆਲੀਆ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤਲੁਕਾਤ ਅੱਛੇ ਨਹੀਂ ਸਨ, ਅਖਲਾਕ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜਾਂ ਸ਼ੋਬਿਜ਼ ਹੈ ਹੀ ਇੰਜਦਾ? ਸ਼ੋਬਿਜ਼ ਹੈ ਹੀ ਇੰਜਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਕਿੰਦੀ ਹੈ? ਅੱਜ ਤੱਕ ਇੰਨੇ ਸੁਪਰ ਸਟਾਰ ਮਰੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚੋਂ, ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ? ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਜਿੰਝ ਆਏ ਉਂਝ ਹੀ ਚਲੇ ਗਏ। ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਮਦਦ ਮੰਗਦੇ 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 ਮਰ ਗਏ, ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਦਦ ਮੰਗਦੇ ਮੰਗਦੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ। ਕਿਸੇ ਐਕਟਰ ਨੇ ਆ ਕੇ ਮਦਦ ਕੀਤੀ? ਕਿ ਸੁਪਰ ਸਟਾਰ ਨੇ ਸੁਪਰ ਸਟਾਰ ਦੀ ਨਹੀਂ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਕੀ ਮਦਦ ਕਰਨਗੇ? ਬੱਬੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਇੱਕ ਨਾਂ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਇੱਕ ਨਾਂ ਹੈ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਨਾਮ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਹਸਪਤਾਲਾਂ 'ਚ ਤੜਫਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਉਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਦਦ ਕੀਤੀ? ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਮਦਦ ਕੀਤੀ। ਬਾਬਰ ਬਾਈ ਜੀ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਕੀ ਕਰਨਗੇ? ਇਹ ਆਪਣਾ ਹੀ ਘਰ ਭਰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗੀ ਬਾਬਰ ਬਾਈ, ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ, ਪਰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਦੀ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਪਾਉਂਦਾ, ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਪਾਉਂਦਾ। ਕਿ ਅਗਰ ਉਹ 10,000 15,000 50,000 ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੇ ਵੀ ਦੇਣਗੇ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਾਬਰ ਬਾਈ, ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇੰਨੇ ਹਾਸੇ ਆਰਟਿਸਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਆਰਟਿਸਟ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਚੁੱਕੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗਲਤ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂ ਇੰਝ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਬਾਬਰ ਬਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ ਔਰ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰਨਗੇ। ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਦੇ ਆਰਟਿਸਟਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਨਾ ਕਰਨਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਕੁ ਮੁਨਾਫਕਤ ਪੜ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਕੁ ਮੁਨਾਫਕਤ ਪੜ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਨਾਫਕਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਮੁਨਾਫਕਤ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇਸ ਫੀਲਡ 'ਚ ਮੁਨਾਫਕਤ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦੇ? ਜਿਹੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਮੁਨਾਫਕਤ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੋਏਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਖੌਫ ਔਰ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਣਗੇ। ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪੈਸਾ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਇੱਥੇ ਦੀ ਔਰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਇਹ ਖਜ਼ਾਨੇ ਇਹ ਪੈਸੇ ਇਹ ਸਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੇ। ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਕਬਰ 'ਚ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਅਮਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ, ਜੋ ਕੀਤਾ ਜੋ ਕਰਾਇਆ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ। ਨਹੀਂ ਸੋਚਦੇ ਬਾਬਰ ਬਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਇੱਕ 10 ਰੁਪਏ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਦੂਰ, ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂ ਕੀ ਹੈ। ਕਾਫੀ ਛੋਟੇ ਐਕਟਰਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਮੇਰੀ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਦਾਲ ਪਾਣੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਮੇਰਾ ਪੁੱਛਿਆ, ਹਾਲ ਚਾਲ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੇਰੇ ਬਾਈ ਦਾ ਪੁੱਛਿਆ। ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਕਿ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਦੁਆ ਤਾਂ ਦਿੱਤੀ। ਦੁਆ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਕੋਈ ਖਜ਼ਾਨਾ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਦੁਆ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋਈ। ਪਰ ਮੈਂ ਦੁਖੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੋਈ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਸਟਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਹਰ ਵੀਡੀਓ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਆਲੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਹੋਇਆ, ਵੋ ਹੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਇਹ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਕੁਛ ਪੁੱਛਿਆ ਤੱਕ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਮੈਂ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਉਹ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇਮਾਨ 'ਚ ਰੱਖੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੇਕੀ ਦੀ ਹਦਾਇਤ ਦੇਵੇ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਛ ਕਿਹਾ, ਬੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹੀ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਵੱਡੇ ਸਟਾਰਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਮਦਦ ਕੀਤੀ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜੀ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਅਸੀਂ ਤਸਵੀਰ ਦਾ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਰੁੱਖ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਦੂਸਰਾ ਰੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਸ਼ੋਬਿਜ਼ ਦੀ ਦੁਨੀਆ, ਜਿਹੜੀ ਮਤਲਬ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ, ਸ਼ੋਹਰਤ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕ ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਸਟੋਰੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਦੀ, ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਦੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਟਿਕਟ ਖਰੀਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਉਹ ਹੀ ਆਲੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਲੋਕ 5,000-5,000 ਰੁਪਏ ਦੀ ਟਿਕਟ ਖਰੀਦਦੇ ਸਨ।
2-2 हज़ार रुपये टिकट खरीदते सन, लोग इंतजार करते सन, पूछते ड्रामा कितने लगे, लोग यूट्यूब ते आलिया चौधरी नु सर्च करके देखते सन। अज वही आलिया चौधरी बे यारो मददगार भी बैठी रही ना, तो वह 5 हज़ार की जी टिकट ली सी जिन्हें वह आए, और ना ही जेडे नाल आलिया नू ड्रामिया च सुपरस्टार बना के ते मतलब वो तो ड्रामे अच्छे चलाए प्रॉफिट कमाया ना, वो लोग आए। यह स्टोरी सी दूसरी साइड ते आलिया की पैगाम दोगे जी बेहिसी ये की पैगाम देगी? बबर भाई मैं की पैगाम दिया, मैं बस यही कहना चाहवागी कि खुदा दे खौफ तो डरो। एक कोरोना कोई छोटा जा वायरस नहीं है जिन्हें दुनिया तबाह कर दी, लोगों के घर तबाह कर दिते ने, गरीबी इन्नी कुछ आ गई है कि इंसान सोच भी नहीं सकता, इंसान सब्जी लैन जाए और सब्जी 100 तो 150 रुपए किलो है, जिंदे घर च 18 जी ने वो तो मर गया ना कि करे, इन्ना को अल्लाह का अजाब आया इस दुनिया ते फिर भी नहीं दुनिया डरन दी, और फिर भी दुनिया बेझिझक होके गुनाह करी जा रही है कोई नहीं किसी फर्क पै रहा कि अल्लाह ने अजाब दिता है कि नहीं दिता। इन्हां लोगों को अल्लाह के खौफ तो डरना चाहिए है। देखो हर इंसान के घर च बेटी है, भैन है, माँ है, बीवी है, इंसान कम से कम अपने घर को तो देख ले कि तुसी किसी के घर पर बुरी नज़र रखते हो ना, तो तुसी यह भी सोचो कि तुहाडे घर च भी औरतां ने, बेटियां ने, भैन ने, अल्लाह पाक उन्होंने अपने हिफ्ज़ो ईमान च रखे, किसी को गलत कहन तो पहले अपने घर को बंदा देख ले कि अगर यही गल तुहाडे घर वल कीती जाए तो इंसान के अंदर की रहेगा, कुछ नहीं। मैं तो बर्दाश्त कर जानी हूँ, क्यों कि असं हमेशा बर्दाश्त करते आए हैं, और मैं इन्ना को बर्दाश्त किया कि मैं किसी को दस नहीं सकती है। अज भी मैं मतलब बड़े लोगों ने कहा इंज हो गया, ये हो गया, बाबर भाई ने किन्ने लोगों ने कहा कि उन्हें ये करता वो करता, कि मैं की करता, इन्हीं को खिलाफ गल्लां करते हो, क्यों करते हो? अपने वाल देखो, मेरी इज्जत वाल देखते हो नज़र चुक के, क्यों कि तुहाडे घर च बेटी भी है, भैन भी है, मैं उन्होंने वास्ते दुआ करांगी कि अगर यही हादसा तुहाडे घर च होए, तुहाडी माँ बेटी और भैन दे नाल कोई इस तरीके नाल कोई गल करे तो की बर्दाश्त होएगी? उस बेटी नूं तां डुब के मर जाना चाहिए या उंज ही मर जाएगी तुहाडियां गल्लां सुन सुन के? खुदा दा वास्ता ये गल्लां छड्ड दिओ, जे तुसीं किसे दी मदद नहीं कर सकदे तो उहदी दिल आजारी भी ना करो, उहनूं गलत भी ना कहो, जे अच्छा काम नहीं कर सकते तो बुरा भी ना करो, कम से कम यह तो सोचो कि साडा आखिरी अजाब की होएगा। पर तुसीं लोग कदी नहीं सोचोगे, नमाज़ा भी पढ़ते हो, अल्लाह नूं याद भी करते हो, वह कहते हो कि असीं 5 वक्त दे नमाज़ी हाँ, वह नमाज़ तुहाडी किस तरह कबूल होएगी कि तुसीं किसे दी बेटी नूं गलत कह रहे हो और किसी की बेटी की इज्जत वाल इन्ना गंदा सोच रहे हो? वो ताड़ी नमाज, वो अल्लाह पाक नू याद करना, वो माफिया मंगना, सारा कुछ रद्द दे जिनी देर तक तुसी इन अपने दिल नाल अपने दिल नू साफ नहीं कर दे। इंसान इन्ना कुते सोच लवे कि अगर जिस नाल असी यह गल कर रहे हो किस तकलीफ तो गुजर रहे, वो की सोचेगा और किस तरह बर्दाश्त करेगा? बरल फिर भी मैं सब वास्ते दुआ करनी हाँ कि अल्लाह पाक तुहानू सब नू नेकी दी अदायत दे, अल्लाह पाक तुहानू सब नू अपने हिफ्ज़ो ईमान च रखे, और तुसी कदी किसी नू कोई गलत गल ना करो, खास करके उन्हां लोकां नू जिहड़े लोग बहुत मजबूर ने और मजबूरी दे नाल ये सब कुछ करते ने। मैं नचनी हाँ, मैं नचदी सां ते कुछ गलत नहीं सां करदी, सिर्फ अपनी मेहनत करदी सां, अपने खून पसीने की कमाई दे नाल मैं अपना घर चलानी सां। असी कोई दुध दे तुले नहीं हाँ, असी भी बहुत कुछ किया होगा अपनी जिंदगी दे विच, बड़े उतार चढ़ाव देखे ने, मैं बड़े मुश्किलात वेखियां ने, पर मैं कदी नहीं हारी। पर मैं यह भी नहीं किया जे मैं अगर गुनाह कर रही हाँ तो गुनाह तो गुनाह करी जा रही हाँ, मैं ऐसा भी नहीं किया जे मैं गुनाह किया तो उन्हें खत्म करता है, मैं दोबारा उस गुनाह नू दोहराया ही नहीं। तुसी शायद इस चीज़ नू मजाक समझते हो गए, इन्हें बाद में मैं पता है तुसी लोग गलत कमेंट ही करोगे थले, पता नहीं किदा की लिखोगे, जो मर्जी लिखी जाओ जो मर्जी, पर इन्ना जरूर याद रखना कि वो वक्त ये चीज़ा अल्लाह पाक तुहाडे कोलो जरूर पुछेगा, मेरा कुछ नहीं बिगाड़ोगे, अपनी आखरत खत्म करोगे। मेहरबानी ये गलत गल्लां करनियां छड़ दिओ ना, मैं गलत सां
ना मैं गलत हाँ, मैं जिस तरीके नाल जीन रही हाँ मेरे अल्लाह पाक का लख लख शुक्र है। बबर भाई मैं सारे नूं कहना चाहवांगी कि बस ये बड़े दिल दियाँ किसी होर दे गुस्से किसी होर दियाँ बुराइयाँ किसी ते नहीं थोपनियाँ चाहिए, खत्म कर देना चीज़ें। जे तुसी अच्छा नहीं कर सकते तो बुरा भी ना कर। मैं मेरी दुआ इन्ना सारे वास्ते बबर भाई फिर भी कि अल्लाह पाक इन्हां नूं अपने ईमान च रखे, कुछ करनगे तो अपने वास्ते करनगे, कोई नहीं करी जान एक दिन तो अल्लाह पाक ने सारे नूं अपने शिकंजे च लै लेना और उस वक्त किसी ने नहीं छुड़ाना, वह तो फिर हिसाब तो देने ही पैणगे। मैं हाँ दुनिया तो कोई भी हर इंसान को हिसाब देना पैना बाबर भाई, अच्छा भी तो बुरा भी, जो असी अच्छा करके आए हैं जो असी बुरा करके आए हैं। जी नादरीन असी बेशक तो मैं देखना कि पूरी दुनिया ठीक करनी चाहते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि अगर असी अपना आप ठीक कर लीए, असी अपने अंदर तो एक झाती पाईए, असी अपने अंदर तो देखिए कि असी कौन आ। हर बंदा दूसरे बंदे वाल उंगल चुकनी पता नहीं क्यों आसान है, तनकीद क्यों एडी आसान है। गो तनकीद भी सलाह करती है लेकिन उसके वास्ते पहला अपना किबला दुरुस्त करना पैंदा है, फिर तनकीद का मसा आता है। अगर एक बुराई मेरे अंदर ही मौजूद होएगी तो भी मैं दूसरे नूं तो बस मैं यह कहना चाहवागा कि बुरा बुरा मैं लभदा फिरां तो बुरा ना लभे कोई, बुरा बुरा मैं लभदा फिरां तो बुरा ना लभे कोई, जद अपने अंदर झाती पाई मेरे तो बुरा ना कोई। बस अपने अंदर एक झाती पाने की जरूरत है। आज की वीडियो कैसी सी लाइक करना शेयर करना कमेंट्स करना। आज का शो उन अजीम पाकिस्तानियों का नाम जिन्हों की वजह तो खदमत इंसानियत का कारवां रवान दवा जरा इंशाला हमेशा रवान दवा रहेगा। चलद चलद प्यारा देश का नायक प्यारा जनारा पाकिस्तान जिंदाबाद।